जी नंबर एक सौ पात्रिस श्री गुसाई जी को सेवक क्षत्रि वैष्णव आगरे को नित्य लीला ना नागर रंजनी नागर जोशी ठाकुर जी तिनके मन को रंजन करत है और यह राजस भक्त है आगरे में बजाज की दुकान हती एक बेर श्री गुसाई जी को दर्शन भय मन में आई हो इनको सेवक हो तो आछो पाचे श्री गोसाई जी दैवी जीव जानी नाम निवेदन कराए रूपचंद नंदा को संग करते भगवद वार्ता सुनते एक बेर वाके मन में मनोरथ भयो जो हो श्री गोसाई जी के सब बालक बहू बेटीन को उत्तम ते उत्तम वस्त्र पहराओ वाकी हाट में वस्त्र के थान आवे वामे ते खाब जरी के खान सब जुदे काढ़ी के धरे दो तीन बरस में दो ही गांठी भरी के वस्त्र भेले किए एक में पुरुष के पहरवे के दूसरे में स्त्री के पैरवे के अरुषी गुस्साई जी के पास आयो श्री गुस्साई जी पूछे तो कब आयो कहे महाराज आदिराज आगरे थे अब ही आवत हो। महाराज मेरो मनोरथ है तो सब बालक बहू बेटीन को उत्तम थे उत्तम वस्त्र पहनाओ श्री जी कहे गाठी कहा है लाओ वाने सग, सगरी गाठी आगे धरी श्री जी ने खोली के देखी वस्त्र देखी के उत्तम ते उत्तम आप बहुत प्रसन्न भय श्रीमुक्ति कहे वस्त्र तो श्री स्वामीनी जी के लायक है सो आपने एक गाठी वस्त्र की तामे झरी के और थान धरी के श्री यमुना जी के मध्य धारा में पधराई देनी दूसरी गाँठी हो पधराई दीनी क्षत्रि वैष्णव बहुत ही सोच कर मेरो मनोरथ होते दिन में सब एक ठोरो करो श्री गुसाई जी यौही श्री अमना जी में पधराई दिए फिर वह भूखो रो श्री गुसाई जी साक्षात पूरन पुरुषोत्तम के मन की बात जानी आप अर्धरात्रि भई तब मेवा को डबरा भरी अपने श्रीहस्त में लेके उठे और पूछे वह क्षत्रिय वैष्णव आगरे को कहा है वैष्णव कही महाराज आदिराज वह तो बड़े सोच में है कहू परी रहो है शिखु जी कहे वाको जगाए लाओ पाछे वासो कही यह काकड़ा लेके श्री ठकरानी घाट के ऊँह चली सो वह काकड़ा लेके के चलो पछे श्री गोसाई जी आप चले वैष्णव साथ आवत हते वाको बर्जे, को बरजे को साथ मती आओ फेरी क्षत्रिय वैष्णव को संग लेके श्री जी ठकरानी घाट पे पधारे घाट पर देखे वासो कहे देखी तेरे वस्त्र श्री स्वामी जी अंगीकार किए है क्षत्रिय वैष्णव देखे तो वही वस्त्र साड़ी लहंगा चौली सब श्री स्वामी जी अंगीकार किए और श्री ठाकुर जी वही जरी को वागा पहरे है श्री गुसाई जी कहे तू यहाँ ठाड़ो रही हो हम आवत है पाछे आप लीला में पधारे लीला में मेवा को डबरा लेके गए वहाँ भोग धरियो पाछे श्री स्वामी जी श्री ठाकुर जी मेवा आरोग्य नृत्य किए वैष्णव सब देखत रहो और मन में बड़ो प्रसन्न भयो मेरे बड़े भाग है जो मेरे वस्त्र श्री ठाकुर जी श्री स्वामिनी जी सहित अंगीकार किए श्री गोसाई जी की ते मौको रास लीला को दर्शन भयो श्री गोसाई जी वाको श्री ठाकुर जी को मेवा को महाप्रसाद दियो और ને દંડવત કરી મારા જાધિરાજ તુમ બિના મોં પર એટલી કૃપા કોણ કરે તો મનોરથ હતો કે બાળક બહુ બેટીજીને વસ્ત્ર પહેનાવો એને બદલે સાક્ષા શ્રી ઠાકોરજી શ્રી સ્વામીજીએ તેને ને તે જ દિવસે વસ્ત્રો અંગીકાર કર્યા અને રાસ લીલાના પણ શ્રી ગુસાઇજીએ તેને દર્શન કરાવ્યા આટલું બધું દાન કરનારા આપ છે અને ભક્તના અજ્ઞાનને આપે સહજતાથી દૂર પણ કરી દીધું અને વિશેષ દાન પણ તેને કર્યું તો આવા પરમ કૃપાલું આપણા શ્રી ગુસાઈજીનું સ્વરૂપ છે કે જીવે જે મનોરથ ન પણ કર્યો હોય તે પણ તેનો સિદ્ધ કરી દે છે ભક્તા જ્ઞાન વિદુત્તમાય नम शुवलभा की जय